فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وقال الله تبارك وتعالى قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه قابل سعد احترام سامعین گرامی عید الاضحیٰ کی آمد آمد ہے ہر جگہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت آپ کی تعلیمات کے تذکرے ہو رہے ہیں قربانی جیسی عظیم سنت جس پر ہم سبھی مسلمان عمل کی حد الامکان کوشش کرتے ہیں اللہ رب العزت نے جناب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی یہ سنت تا قیامت آنے والے مسلمانوں کے لیے جاری اور ساری فرما دی. اللہ تعالیٰ کا یہ اسلوب ہے, اللہ نے بعض انبیاء کو دنیا میں مبعوث فرمایا اور جب وہ فوت ہو گئے یا ان کی زندگی کے اندر کوئی اور نبی آ گیا, اللہ تعالیٰ نے ان کی نبوت اور رسالت کے تمام احکامات کو منسوخ کر دیا یا بعض انبیاء کو ایک خاص علاقے کی طرف بھیجا اور اسی وقت میں بعض دیگر کئی انبیاء کو دوسرے کئی علاقوں اور شہروں کی طرف مبعوث فرما دیا. بعض انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے جب نبی اور رسول بنا کے بھیجا تو ان کا مقصد یہ تھا کہ جو آپ سے پہلے نبی دنیا میں آئے ہیں آپ نے ان کی تائید کرنی ہے دنیا میں جا کے, انہی کے مشن کو آگے لے کے چلنا ہے. جب میرے اور آپ کے آقا و مرشد محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے نبی بنا کر مبعوث فرمایا تو تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی نبوت اور رسالت کے سکے اللہ نے ختم کر دیے اور فرمایا کہ یہ عالمگیر رسالت کے مالک آ گئے ہیں اور تا قیامت انہی کی نبوت کا سکہ رائج الوقت ہوگا. لیکن جد الانبیاء سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام, اس کے بارے میں, ان کی ذات کے بارے میں ہمیں یہ حکم دیا گیا کہ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ, کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات اقدس, ان کی ذات گرامی امت محمدیہ کے لیے بہترین آئیڈیل ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اللہ نے حکم دیا. سورہ نحل کی 123 نمبر آیت ہے کہ ثم اوحینا الیک, پیارے نبی ہم نے آپ کی جانب وحی کی اور آپ کو حکم صادر فرمایا ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا, کہ آپ بھی ملت ابراہیمی کی پیروی کریں جو یکسو ہو کے, یک طرفہ ہو کے اللہ کی عبادت کرنے والے تھے. وما کان من المشرکین, اور جناب ابراہیم مشرک نہیں تھے, خالص موحد تھے, توحید پرست تھے. اگر محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی ذات اقدس کو جناب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی تابع داری اور ان کی ملت کی پیروی کرنے کا حکم دیا گیا ہے, آخر کوئی تو وجہ ہوگی. کیا ایسی خاص وجہ ہے کہ رب العالمین نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے, جن کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا, ان کو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی ملت اور ان کی ذات کی پیروی کرنے کا اور اتباع کرنے کا حکم دیا؟ آج کی نشست میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ جناب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ میرے لیے, آپ سب کے لیے, اور قیامت تک آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے اس میں کیا اسباق ہیں, کیا حکمتیں اللہ تعالیٰ نے پوشیدہ اور پنہا رکھیں. انتہائی اختصار کے ساتھ ہم اپنے موضوع کو آگے بڑھاتے چلیں گے.
اختصار یہ ہے, لب لباب یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کہہ دیا گیا ہے کہ ان کی ذات میں اور ان کی زندگی کے اندر ساری امت محمدیہ کے لیے آئیڈیل ہے, نمونہ ہے, تو اس میں پیچھے بات باقی نہیں رہتی. لیکن پھر بھی ہم چنیدہ چند ایسے اسباب اور چند آپ کی ایسی صفات کا ذکر کریں گے جو میرے لیے اور آپ کے لیے مشعل راہ ہو سکتے ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سب سے پہلے ہمیں اللہ پر ایمان لانے کا درس دیتی, جیسا کہ سورۃ الانبیاء کی 56 نمبر آیت میں فرمایا کہ قال بل ربکم رب السماوات والارض الذی فطرہن وانا علی ذلکم من الشاہدین. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ ہم سب مسلمانوں کو سابقہ تمام انبیاء اور رسل کی توحید اور رسالت پر ایمان کا درس دیتی. سورہ بقرہ کی 124 نمبر آیت وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی آسمانی کتابوں پہ ایمان کا درس دیتی, جیسا کہ سورۃ الاعلیٰ کی 19 نمبر آیت میں فرمایا صحف ابراہیم و موسیٰ. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی فرشتوں پر ایمان لانے کا درس دیتی, سورہ ہود کی 76 نمبر آیت میں فرمایا یا ابراہیم اعرض عن ھذا انہ قد جاء امر ربک وانہم آتیہم عذاب غیر مردود. ابراہیم علیہ السلام کی ذات گرامی پانچواں سبق ہمیں یہ دیتی کہ آخرت کے دن پر ایمان لانا ہے, یہ نہیں کہنا کہ اے جگ مٹھا اگلا کنے ڈٹھا, یہ دنیا دار العمل ہے, مرنے کے بعد رب العالمین کے سامنے پیش کیا جائے گا اور وہ آخرت کا دن دار الجزا ہے. نیک لوگوں کو فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى اور برے لوگوں کو وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. ذرہ بر خیر کی ہے بدلہ دیا جائے گا, ذرہ بر برائی کی ہے کسی پہ ظلم زیادتی کی ہے جزا اور سزا دی جائے گی. اور یہ سورہ صاد کی 45 اور 46 نمبر آیت ہمیں درس دیتی وَذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ أُولِي الْأَيْدِي وَالْأَبْصَارِ. کہیں فرمایا کہ رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ. یہ تمام آیات اس بارے میں دلالت کرتی ہیں کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا عقیدہ نظریہ ہے ایک دن مر کے مٹی ہونا ہے, دوبارہ اللہ تعالیٰ جب چاہے کہ کن کہہ کے زندہ کریں گے اور رب العالمین کے سامنے انسان کو پیش کیا جائے گا, جزا و حساب کا معاملات ہوں گے. چھٹا سبق ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اور آپ کی صفات اور آپ کی زندگی سب سے اہم ترین سبق توحید کا درس دیتی, جس توحید کو آج ہمارے معاشرے کی اکثریت نے فراموش کر دی ہے, جہاں ڈیری دیکھی وہاں پہ جھک گئے, چند مہینے چند ہفتے بیماری سے شفا یابی نہ ملی کسی اور درگاہ کا رخ کر لیا, اولاد نہ ملی کسی اور بابے کے پاس چلے گئے, قحط سالی ہے بارشیں نہیں ہو رہی اور اللہ کے علاوہ غیروں کو معبود بنا کے پوجنا شروع کر دیا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری زندگی امتحانات آزمائشوں میں اور کٹھن مراحل سے دوچار ہے, لیکن آپ نے توحید کا درس دیا کہ ساری زندگی امتحانوں میں گزرنے کے باوجود بھی اپنی جبینِ نیاز کو غیر اللہ کے سامنے جھکانا نہیں ہے, آگ میں جانا گوارا کر لیا, گردن کو کٹانا ہے گوارا کر لیا, بیٹے کی گردن پہ چھری پھیرنا گوارا کر لی, لیکن اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود بنانا گوارا نہیں کیا. قرآن مجید کی سورہ شعراء کی 70 نمبر سے لے کے 76 نمبر آیات ہمیں اس بات کا توحید کا درس دیتی ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا, اپنی قوم سے کہا کہ ما تعبدون یہ کن کی پوجا کرتے ہو, قالوا نعبد اصناماً یہ چند بت ہم نے بنا رکھے ان کے سامنے ہم پیشانیاں جھکاتے رہتے ہیں. قال هل يسمعونكم استدعون مجھے جواب دو, اتنے سالوں سے تم ان بتوں کو پکارتے ہو ان کے سامنے جھکتے ہو, کیا کبھی انہوں نے تمہاری باتوں کا جواب دیا, انہوں نے کبھی سے تمہاری باتوں کو سننا گوارا کیے, او ينفعونكم او يضرون ان بتوں نے ان قبر والوں نے کبھی تمہیں کوئی نفع دیا ہو,
इन बुतों ने, इन कब्रों ने कभी तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाया हो? कालू बल वजदना आबाना कदालिक यफालून, कहने लगे कि इब्राहिम तुम्हारी बातों का जवाब तो नहीं है, लेकिन बात सिर्फ यह है कि हमने अपने बाप दादा को ऐसे करते देखा, लिहाजा हम भी उनके पीछे वैसे भेड़ चाल चलते आ रहे हैं जैसे बाप दादा करते थे, वैसे हम किए जा रहे हैं। قال افرئيتم ما كنتم تعبدون انتم واباؤكم الاقدمون, फरमाया कि तुम्हारे बाप दादा भी और तुम भी गुमराही के रास्तों पे गामजन हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा ने हमें ये तौहीद का दर्स दिया कि अल्लाह के बंदो, अल्लाह से सब कुछ मांगना है। यही तकलीफ थी कुफारे मक्का को, अल्लाह को अल्लाह मानते थे, जमीनों आसमान का खालिक मानते थे, लेकिन ये कहते थे कि इबादत के लायक अल्लाह एक नहीं है, इबादत के लायक और बहुत चीजें। वो कहते थे कि अजअल अल आलिहा इलाहन वाहिदा, ऐ मोहम्मद तुम कहते हो कि ये एक इलाह है, सारे काम अकेला करेगा। इन हाजा लशयुन उजाब, हमने तो हर काम के लिए अलग एक एक बुत बना रखा है, एक एक अलग अलग हमने माबूद बना रखा है। तुम कहते हो कि मेरा रब है वो हर चीज पे कादिर है, सारा कुछ करने वाला है। फरमाया कि ये तो बड़ी अजीब बात है, तो ये कुफार की आदत है, उसका अल्लाह ने यहां पे रद्द फरमा दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जाते गिरामी, आपकी सीरत तैयबा, आपकी मिल्लत इब्राहिमी हमें ये दर्स देती कि इख्तियारात और तसर्रुफात का मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह है, अल्लाह के अलावा किसी के पास कोई इख्तियार नहीं। कोई बड़े से बड़ा बरगुजीदा पैगंबर क्यों ना हो, कोई बड़े से बड़ा पहुंची सरकार अल्लाह का कोई नेक बंदा क्यों ना हो, कोई फरिश्ता क्यों ना हो, किसी को अल्लाह ने इख्तियारात नहीं दिए, तमाम इख्तियारात अल्लाह ने अपने पास रखे। और फरमा दिया कि अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, तुम सारे अल्लाह के फकीर बंदे हो, तुम्हें नफा नुकसान अल्लाह की जानिब से आता है। प्यारे नबी, प्यारे नबी, अगर आपको भी तो कोई तकलीफ आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, जब अल्लाह ना चाहे आप भी अपने आप से, दूसरों की तो बात ही छोड़े, अपनी जात से भी आप उस परेशानी और तकलीफ को दूर नहीं कर सकते। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी यही कहा था, वह मैं अमलिकु लका मिन अल्लाह मिन शई, कि मैं अपनी जात के लिए अल्लाह के सिवा किसी किस्म के कोई इख्तियारात और कोई मलकियत नहीं रखता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हमें यह दर्श दिया, माँ बाप से लाड प्यार करके माँ बाप की कस्में खाने वालों, औलाद किसे सदके और वारी जाने वालों, और लाड प्यार में बात बात पे औलाद की कस्में खाने वालों, रिजक के अड्डे की कस्में खाने वालों, कसम जब भी खानी है सबसे बड़ी जात और सबसे पकीजा जात जो अल्लाह की जात है, तमाम उयूब से पाक जात है, उसकी कसम उठानी है। और सूरतुल अंबिया की 57 नंबर आयत में यही फरमाया, तल्लाही अल्लाह की कसम, लाकीदन्ना असनामकुम, के अन करीम मैं तुम्हारे बारे में और तुम्हारे इन माबूदाने बातिला के बारे में ऐसी चाल चलूंगा, जब तुम मेले में जाओगे तुम्हें पता चल जाएगा। तो कसम किसकी उठानी है? अल्लाह की कसम उठानी है, माँ बाप की, औलाद की, रिजक के अड्डे की, और दीगर इस तरह किसी भी चीज की कसम नहीं खानी। और ये नजरिया बता दिया, नौवां सबक ये दिया कि औलाद देने वाला कौन है? अल्लाह है। सारी जिंदगी अल्लाह के सामने एड़ियां रगड़ते रहे, पेशानियां इतनी अल्लाह के सामने रगड़े कि पेशानियों पे निशानात पड़ जाए, पाँव पे वरम पड़ जाए। फरमाया कि इसके बावजूद अगर अल्लाह ताला तुम्हारी बजाहिर तुम्हारी दुआओं का नतीजा तुम्हें नहीं मिल रहा, तो फिर भी अल्लाह को छोड़ के किसी और के दर पे नहीं जाना। सारी जिंदगी गुजर गई, बुढ़ापा आ गया है, औलाद नहीं मिली। बुढ़ापे के अंदर भी सूरह साफात की 100 नंबर आयत के मुताबिक अल्लाह से दुआ करते हैं, रब्बी रब्बी हबली मिनस सालिहीन, अल्लाह नेक बेटा दे दे। अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह के गैर से नहीं मांगते। हमारे यहां शादी हो जाए बच्ची बच्चे की, लड़की लड़के की, साल दो साल औलाद ना हो, रिश्तेदार सास ससुर दीगर पड़ोसी ताने मार मार के मार देते हैं, लड़का बेचारा बर्दाश्त कर लेता है, लड़की को ऐसी ऐसी बातें की जाती हैं और उसके माँ बाप के बारे में ऐसी ऐसी बातें की जाती हैं, लोगों के तानों से मजबूर होके बाज़ दफा कमजोर ईमान की लड़कियां दरगाहों पे, दरबारों पे और शिरक अड्डों तक जाने पे मजबूर हो जाती हैं।
अल्लाह हम सब की इस्लाह फरमाए। दसवां सबक ये दिया कि शिफा, बीमारी आ जाए तो शिफा किससे मांगनी है? अल्लाह से मांगनी है। फरमाया कि सूरह शुआरा की 81 नंबर आयत, वइज़ा मरिज़्तु फहुवा यशफीन। मेरा ये दावा है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं मेरा ये अकीदा नजरिया है, जब मैं बीमार पड़ता हूं तो अल्लाह मुझे शिफा देता है। इलाज करवाना ये तौहीद के मुनाफी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इलाज किया है, सहाबा ने इलाज करवाया है, और आपने कई एक अहदीस के अंदर फरमाया कि अपना इलाज करवाओ, लेकिन इलाज करवाने की बजाय इंसान किसी और के सामने झुकना शुरू कर दे। शिफा मांगनी है अल्लाह से मांगे, दवाई लें, दवाई को एक जरिया अल्लाह ने बनाया है शिफायाबी का, लेकिन किसी और के सामने जब आप झुकना शुरू कर दे तो ये शिरक है और इसका दर्स इस्लाम नहीं देता। इस्लाम ये कहता है कि बीमारी अल्लाह की जानिब से है तो शिफा भी अल्लाह ही देगा। इस तरह प्यारे भाइयों बहुत सारी चीजें हैं जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़ाते ग्रामी हमें दर्स देती, और एक सीरत का पहलू यह भी है कि जिंदगी के अंदर जितने भी मसाइब आ जाए, परेशानियां आ जाए, और ऐसे ऐसे तूफान आपको घेर ले, बज़ाहिर आपकी जड़ें कमजोर होना शुरू हो जाए, उस वक्त भी सब्र का दामन नहीं छोड़ना, सब्र किए रखें, इस्तकामत के पहाड़ बन जाए, अल्लाह से तौफीक मांगे। या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, अल्लाह अपने दीन पे साबित कदमी अता फरमा, मैं तेरा कमजोर बंदा हूं, मेरे इख्तियारात में नहीं है। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में कौन नहीं जानता, दीन की खातिर, नबुव्वत और रिसालत की खातिर, और कयामत तक आने वाले मुसलमानों की खातिर क्या क्या मसाइब और तकालीफ बर्दाश्त नहीं की। कभी अपनी औलाद को जंगल बियाबान के अंदर छोड़ दिया, अपने बेटे की गर्दन पे छुरी रख दी। सच्ची बात है कि आज हमारी औलाद नंगे पांव गर्म फर्श पे फिरे हमारी तकलीफ होती, उस बाप का क्या ईमान होगा और उस बाप की तौहीद का क्या आलम होगा। अल्लाह का हुक्म आ गया है, कोई पसो पेश नहीं की, कोई चूके चुनाचे नहीं किया, अगरचे मगरचे से काम नहीं लिया। फरमाया कि बेटे अल्लाह का हुक्म है, और बेटा भी कितना पाकबाज अल्लाह ने अता किया, बेटे ने भी नहीं कहा कि अब्बा जान आपको खैर है, आप अपनी तौहीद और रिसालत के लिए मुझे कुर्बानी की भेंट चढ़ाना चाहते। बेटा भी बगैर सोचे सोचे, बगैर किसी तरद्दुद के कहता कि या बती इफ़अल मा तुमर, अब्बा जान जो हुक्म दिया गया है कर गुजरे, मुझे आप सी करता हुआ भी नहीं पाएंगे। इसलिए इस्तकामत मुकम्मल फरमा बरदारी का नाम है, और यही इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, कि मैं मुकम्मल सारी जिंदगी अल्लाह के लिए मुती और फरमा बरदार हो गया। हमारा आलम यह है कि कभी कभी तकवा गालिब आ जाता है, कोई एक हफ्ता, कोई एक घंटा बड़ा नेक पारसा बन के गुजारते हैं, और फिर एक हफ्ता खुशी से फूले नहीं समाते, और सारी जिंदगी, सारा हफ्ता, सारा साल हम अल्लाह की मासीयत और नाफरमानी में गुजार देते हैं, और 11 महीने बगावतें करके एक महीना रमजानी मुसलमान बन के हम ये कहते हैं कि हमने पैदा होने का हक अदा कर दिया। अल्लाह को रमजानी मुसलमान नहीं चाहिए, अल्लाह को मुस्तकिल बुनियादों पे, इस्लाम पे लम्हा लम्हा अमल करने वाले मुसलमान चाहिए। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के दो रुख और भी हैं, आपने बहसीत औलाद भी जिंदगी गुजारी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बहसीत बाप भी जिंदगी गुजारी। आपकी सीरत के इन पहलुओं को भी हमें जानना चाहिए। सबसे पहले बहसीत बेटा, जिम्मेदारी अदा की, मेरे लिए और आपके लिए सबक ये है कि हम इताअत और माँ बाप के मुती और फरमा बरदार औलाद बन के जिंदगी बसर करें। आपको अपने बाप से 100 इख्तलाफ हो सकते हैं, आपको अपनी वालिदा से 100 इख्तलाफ हो सकते हैं, आप अपना इख्तलाफ अपने पास रखें, लेकिन इस्लाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जात और आपकी शख्सियत हमें यह दर्स देती है कि इख्तलाफ के बावजूद अदब व आदाब को हमेशा मद्देनजर रखा जाए। और एक नबी के लिए सबसे बड़ा इख्तलाफ कुफर और ईमान का होता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुत शिकन थे, बुत तोड़ने वाले थे, और बाप आज़र बुत बनाने वाला है और बुत बेचने वाला है।
एक ही घर के अंदर इतना ज्यादा तजाद है, टकराव है, एक ही घर में तौहीद है और वहीं पे कुफर और शिर्क पलप रहा है। इसके बावजूद जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब भी अपने बाप को मुखातिब किया और दावत दी और कहा, वालिद ने इताअत और बंदगी का दर्स देते हुए कहा कि ऐ इब्राहिम अपनी दावत से बाद आ जाओ वरना घर से निकाल दिए जाओगे। आगे से बदतमीजी नहीं की, कहा सलामुन अलैक, अब्बा जान आप सलामत रहें, सअस्तगफिरु लका रब्बी, मैं अपने रब से आपके लिए इस्तिगफार और बख्शिश की दुआएं करता रहूंगा। दूसरा दर्स औलाद होने के नाते से यह दिया कि आप जब भी वालिदैन से बात करें अच्छा अंदाज अपनाएं, अच्छी गुफ्तगू करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में आया, इज़ क़ाल अली अभी अपने बाप को कहते हैं, या अबती लिमा तअबुदु मा ला यस्मा वला यबसिर, अब्बा जान आप क्यों ऐसी चीजों की इबादत करते हैं जो ना सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं, ना आपकी बात का जवाब दे सकते हैं। या अबती, अब्बा जान इन्नी कद जानी मिनल इल्म, मेरे पास अल्लाह की जानिब से इल्म आया है, वही अल्लाह ने नाजल की है, फत्तबिअनी, मैं आपको दावा देता हूं कि मेरी इत्तबा करें, आपको रुसवा नहीं होने दूंगा, दुनिया के अंदर शर्मसार नहीं होने दूंगा, अहदी का सिरातन सविया, कयामत के दिन भी और दुनिया के अंदर भी हमेशा सीधे रास्ते पे चलाए जाएंगे। या अबती ला तअबुदु शैतान, अब्बा जान ये बुत की आप पूजा करते हैं, शैतान की पूजा पाठ ना करें। या अबती इन्नी अखाफ अन यमस्सका अज़ाबु मिनर रहमान, अब्बा जान मुझे डर लगता है कि कहीं रहमान की जानिब से आप अजाब में मुबतला ना हो जाए। बात बात पे अब्बा जान, अबू जी, अब्बा जान क्या के मुखातिब करते हैं, हमारे मुआशरे की बदतमीज औलाद की तरह ओए तोए नहीं करते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत बसीते औलाद हम सब के लिए आइडियल है। माँ बाप से इख्तलाफ हो सकता है, आपको इख्तलाफ राय हो सकता है, लेकिन अदब व अदाब को हमेशा मद्देनजर रखें। और तीसरा सबक यह दिया कि आप अगर औलाद हैं तो आपका हक बनता है अपने वालिदैन के लिए ढेरों दुआएं भी किया करें। हमें इख्तलाफ हो तो ठीक है, नहीं तो ना सही, हक बनता है कि वालिदैन के लिए दुआएं करें। अगर आप ये समझते हैं कि वो राह रास्ते से भटक रहे हैं, सिराते मुस्तकीम के लिए दुआ करें, अल्लाह से दुआ करें कि या अल्लाह ये सही बात को समझ नहीं पा रहे, अल्लाह इनका शरह सदर फरमा दे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को यही कहा था, सअस्तगफिरु लका रब्बी, अब्बा जान मैं आपके लिए दुआएं करता रहूंगा। और वाकईतन वो अपने बाप के लिए दुआएं करते रहे जब तक अल्लाह की जानिब से मना न कर दिया गया कि प्यारे इब्राहिम आप तौहीद वाले, आपका बाप काफिर है, मुशरिक है, आप इसके लिए दुआ ना करें। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ करना बंद किया, लेकिन उससे पहले तक इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआएं करते रहे। और एक मुकाम पे फरमाया कि वग़फिर ली अभी, अल्लाह मेरे अब्बा जान को माफ कर दे, इन्नहु काना मिनद्दालीन, अल्लाह मेरा बाप गुमराह हो चुका है। इसलिए सबक यह है कि हम भी अपने वालिदैन के लिए दुआ करें, बीमार हैं सेहत याबी के लिए दुआ करें, तंग दस्त हैं खुशहाली के लिए दुआ करें, राह राह से भटके हुए हैं सिराते मुस्तकीम के लिए दुआ करें। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बहसीत वालिद भी जिंदगी गुजारी है, तो वालिद होने के नाते से मेरा और आपका किरदार अपनी औलाद के बारे में क्या होना चाहिए। अगर आप शादीशुदा हैं, एक बीवी के शोहर बन चुके लेकिन अल्लाह ने औलाद नहीं दी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत यह दर्श देती है कि औलाद सिर्फ अल्लाह से मांगनी है, अल्लाह के गैर से नहीं मांगनी। और यही दुआ उन्होंने की थी, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, और अगर औलाद मिल जाए तो ये औलाद अल्लाह की नेमत है, बेटा है या बेटी है औलाद अल्लाह की नेमत है, औलाद मिलने पर अल्लाह का शुक्र अदा करें। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये अल्फाज बोले थे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहबली अलल किबर, अल्लाह ने बुढ़ापे के बावजूद मुझे इस्माईल और इसहाक जैसी पाकीज़ा औलाद अता की, अल्लाह का शुक्र। तो हमें भी अपनी औलाद को देख के अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और तीसरा सबक ये मिलता है कि औलाद के लिए दीवी माहौल पैदा करें, घर में गंद ला के ना दे औलादों को, गेमें ला के, लैपटॉप ला के, टीवी और वीसीआर और फिल्में,
और जहां पे सैनमाओं की जीनत खुद बनते हैं औलाद को भी साथ लेके जाते हैं, गंद खुद भी देखते हैं, पहलू में बच्चे भी बैठे उनको भी दिखाते हैं, और फिर आके मस्जिद में कारी साहब को कहते हैं जी दुआ करें जी बदतमीजी बड़ी कर दे। आपने औलाद के लिए नेकी का माहौल क्या पैदा किया? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, रब्बी इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियति बिवादिन ग़ैरि ज़ी ज़रअ इंदा बैतिकल मुहर्रम, ऐ अल्लाह शहर से निकाल के ऐसी जगह पे लाके रख दिया है अपनी औलाद को जहां पे आसपास कोई आबादी नहीं है, ऐसी सरजमीन में लाके रखा है जो बंजर सरजमीन है। क्यों? सिर्फ तेरे घर की वजह से, तेरे घर का पड़ोस चाहिए, रब्बना लियुकीमुस्सला, ताकि तेरे घर के हमसाये बन जाए और नमाजी बन जाए। मुख्तलिफ सोसाइटियों के अंदर जाके हम प्लाट देखते हैं कि इसमें क्या क्या सहूलतें, तो प्यारे भाइयों जहां पर दीगर सहूलतें तलाश करते हैं मस्जिद को भी तरजीह दिया करें। फितनों का दौर है, मस्जिद के जितना करीब होंगे आपकी औलादें भी इंशाल्लाह दीनी माहौल में रंग जाएंगी। एक सबक हमारे लिए ये भी है प्यारे भाइयों, बतौर वालिदैन औलाद के लिए अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी की दुआ करते रहें। जहां पे तरबियत करनी है वहां अल्लाह से दुआ भी करनी है, अल्लाह मैं अपनी कोशिश कर रहा हूं इनको राह रास्त में रखना, अल्लाह तेरी तौफीक के बगैर मुमकिन नहीं। और इसलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, रब्बना वजअलना मुस्लिमीन लक, अल्लाह मुझे भी मेरी औलाद को भी और मेरी आने वाली नस्लों को भी अपना मुती और फरमा बरदार बंदा बना ले। अल्लाह ताला से दुआ है, दो सुना सुनाया है, रब ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد। बाप होने के नाते से पांचवा दर्स हमारे लिए ये है कि हम अपनी औलाद में के रिजक में फरावानी की दुआ भी करें। वरज़ुकहुम मिनस्समरात यही पैगाम देता है, नेकी के काम करने के लिए औलाद से मशवरा कर लेना चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देके कहा था कि मैंने ये ख्वाब देखा है, तेरा क्या ख्याल है, क्या तुम्हें ज़िबह होने के लिए तैयार हो? औलाद से मशवरा कर लेना चाहिए। सातवां सबक माँ बाप के लिए ये है कि नेकी के काम खुद भी करें, अपनी औलादों को भी साथ शामिल किया करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा की तामीर अकेले ने की, साथ अपने बेटे इस्माईल को भी शामिल किया, और फिर इस एक नेक अमल की मकबूलियत की दुआ भी अल्लाह से की। साथ आठवां अमल ये है, अपनी औलाद के लिए सबसे ज़्यादा फिक्रमंद होने की जो बात है, दुआ करें कि अल्लाह इनको शिरक से बचाए रखे। दुआ की थी कि अल्लाह मुझे भी मेरी औलाद को भी बुत परस्ती से महफूज फरमा ले। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बासीते दाई मुबल्लिग बन के जिंदगी गुजारी है। सबसे पहला सबक यह है कि पहले इलम हासिल करें अगर आप तबलीग करना चाहते हैं। ऐसे नहीं कि आप अपनी किसी कारी साहब की बाबा जी की लिखी किताब उठा के बगल में लगाएं और निकल जाए चिल्ले लगाने के लिए। कुरान और सुन्नत का इलम हासिल करें, फिर लोगों को दीन की दावत दें। दूसरा बात सबक यह है कि जो आपने इलम सीखा उसके मुताबिक आप अपना अमल भी पेश करें। बेहतरीन दावत वो होती है कि जिसकी आपका किरदार भी गवाही दे रहा हो। तीसरा ये है कि अपनी तबलीग के साथ साथ हुस्न अखलाक का मुजाहरा भी होना चाहिए। और चौथा ये है कि तबलीग का आगाज अपने घर से करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दीन की दावत घर से बाहर बाद में दी, अपने बाप को दीन की दावत पहले दी, और फिर सिर्फ अपने घर की चार दीवारी तक महदूद ना रहे, कौम और अहले इलाका और अहले मोहल्ला को भी दीन की दावत दें। और छठा सबक यह है कि जहां पे नकली दलायल कुरान और सुन्नत के दलायल देने हैं, अगर आप समझते हैं कि अकल के दलायल देने से बात बन सकती है तो अकली दलायल भी दिए जा सकते हैं। सातवां सबक यह है कि तबलीग दीन के लिए अगर आम लोगों की दुश्मनी लेना पड़ जाती है तो सिराते मुस्तकीम से हटना नहीं है। मेरे जैसे तालिब इल्म और कमजोर ईमान वाले मौलवी साहबान 100 किस्म के हिल्लो हुज्जत का शिकार हो जाते हैं, और ये भी आखिर करना है, आखिर क्या करें, बरादरी को भी साथ लेके चलना है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसी
ऐसी मसलहत जो इंसान को मुनाफकत तक ले जाए, ऐसी किसी मसलहत पर समझौता नहीं किया। आठवां काम, आठवां सबक ये है कि जहां पे तबलीग दीन करनी है, अगर हुक्मरानों के जुल्म का सामना भी करना पड़े, घबराना नहीं है, अल्लाह से इस्तकामत की दुआ मांगनी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि खालिक व मालिक हमें जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा को अपने लिए मिशाल राह बना के जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए।